एक गांव में एक भूखा कुत्ता घूम रहा था। काफी देर बाद उसे कसाई की दुकान से एक हड्डी मिल गई। हुआ और हड्डी मुंह में दबाकर घर की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसे एक पुल मिला। पुल से गुजरते समय उसने नीचे नदी में पानी देखा। उस पानी में उसे अपना ही प्रतिबिंब दिखाई दिया। कुत्ते ने सोचा, इस कुत्ते के पास भी हड्डी है, अगर मैं इसे भगा दूं तो मेरी 2 हड्डियां हो जाएंगी। यह सोचकर उसने जोर से भौंकना चाहा, लेकिन जैसे ही उसने मुंह खोला, उसकी हड्डी नदी में गिर गई। अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा।